हेलो दोस्तों, मैंने सहजन के बीज फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे। 133 रुपये के पड़े थे, जिसमें 25 ग्राम सहजन यानी ड्रम स्टिक के बीज थे, जिनको उगाने के लिए बारिश के मौसम में मैंने इनकी बुआई की हुई थी। बुआई करने के बाद इसमें विडंबना ये है कि इतने सारे बीज की बुआई करने के बाद इसमें जो उगा है मात्र एक पौधा उगा है रिजल्ट के तौर में। बाकी सारे बीज वेस्ट हो गए। तो आपसे निवेदन है, प्लीज़ फ्लिपकार्ट से बिल्कुल ऑर्डर ना करें कोई भी बीज।